Hey guys, what's up? So yeah, so continuation to the the earlier video when we talked about the data strategy. Now we will solve some questions from CAT 2017, the actual data questions. All right, so let's get started. Okay, so this is the first question. This is basically an odd man out, or you can call it as odd one out. So that's the odd one out that's for you. Now, what I want you guys to do is pause the video. Ek bar pura question na padh lo. पूरा क्वेश्चन पढ़ने के बाद यू डिसाइड कि आंसर क्या होगा क्या होगा इसमें ऑड वन आउट एंड देन वी कैन डिसाइड यू नो द क्वेश्चंस रादर द आंसर ओके ओके अब इसमें करना क्या है बेसिकली जब भी ऐसे क्वेश्चंस आएंगे यू कैन नॉट डायरेक्टली स्टार्ट रीडिंग इट इसे कुछ शॉर्टकट्स होते हैं जैसे मैंने वर्कशॉप में कराए थे पूना में इफ यू आर देयर यू कैन ज्वाइन इन तो बेसिकली आपको यहाँ पे करना है कि देयर इज वन यू नो मेथड दैट्स कॉल्ड एज डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन ओके So demonstrative pronoun is something which is really important as far as your CAT verbal is concerned. I can tell you around about 80 to 90% of your questions, like parajumble and all that, even including RC, can be solved with the demonstrative pronoun. Okay. Now it's not exactly a demonstrative pronoun, but again, like these, those, all these things, they will become, and for that matter, even they, you can conclude it as a demonstrative pronoun. So if you look at yahan pe jo diya hai. So this sentence here talks about they, okay? Then it talks about they again, and then it talks about sometimes. Simple si baat hai. Now, as far as odd one out is concerned, what do you need to understand? You need to understand the flow, right? Ek flow pata hona chahiye. Barabar. Flow samajhne ke baad, you need to arrange them in the order. So agar arrange karna hai, toh bhai sabse pehle hume kya chahiye? Hume opening chahiye. So hum dhoondenge bhai opening statement kaun sa hua yahan pe? तो जाहिर सी बात है जब मैं ओपनिंग स्टेटमेंट की बात करता हूं कोई भी ओपनिंग स्टेटमेंट डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन से नहीं आता ओके तो ये जो भी सेंटेंसेस है सो दिस इज आउट एंड दिस इज आउट ओके नाउ यू हैव नंबर 5 एंड यू हैव नंबर 1 इन दोनों में से आपको देखना है कि आपका ओपनिंग स्टेटमेंट क्या होगा ठीक है तो फिर इफ यू कैन फिर रीड दिस नंबर 1 People who study children's language spend a lot of time watching how babies react to the speech they hear around them. Okay, fair enough. You would never notice them. I'm reading the last one. You would never notice them if you were just sitting with the child, but by watching a recording over and over, you can spot them. ठीक है. So यहाँ पे basically क्या हो रहा है यार? यहाँ पे जो आपका जो first one है, so the first one and the fifth one, they are in sync. Sync मतलब वो एक दूसरे के साथ जा रहे हैं. Now you go back and check second se leke third and fourth. They make films of adults and babies interacting and examine them very carefully. Okay, so yahan pe bhi kya baat ho rahi hai? Yahan pe agar aap dekhoge, yahan pe baat ho rahi hai films of adults and babies interacting. Again, yahan pe I'm talking about the movement of baby, Jaise aapne yahan pe pehli baat kari thi, the language spend a lot of time watching how babies react. So yahan pe bhi wahi same point ek continue hota hai. Then comes they believe that babies begin to react to language from the very moment they are born. ठीक है नाउ यहाँ पे आपने देखना है कि थर्ड इज ओके लेट्स गो टू द फोर्थ वन समटाइम्स द साइन आर वेरी सटल तो अगेन यहाँ पे आप एक मूवमेंट की बात कर रहे हो यू टॉकिंग अबाउट मूवमेंट आउट हियर बेबी मूवमेंट यू टॉकिंग अबाउट द यू नो द साइंस आउट हियर तो अगेन ये भी समवेयर ये भी कनेक्टेड है फेयर इनफ ये ऑलरेडी कनेक्टेड है एंड देन फर्स्ट विल बी द ओपनिंग सेंटेंस बिकॉज दैट टॉक्स अबाउट सो आई विल नॉट गेट इन डिटेल कि यार अभी पहला ओपनिंग स्टेटमेंट वगैरह कैसे बने हम उसमें नहीं चलेंगे बिकॉज दैट्स अ डिफरेंट बॉल गेम ऑलटुगेदर बट जहां तक ओपनिंग का सवाल है कि ठीक है ये ओपनिंग हो सकता है क्योंकि यहाँ पे एक मेन आइडिया आके रुकता है बिकॉज यहाँ पे टॉपिक का इंट्रोडक्शन होता है दैट इज हाउ बेबीज रिएक्ट तो ये जो है आपका ये आपका मेन चीज है हाउ बेबीज रिएक्ट तो अगर आप देखोगे नंबर 1 नंबर 2 नंबर 4 नंबर 5 ये चारों के चारों एक दूसरे के साथ सिंक में है मतलब एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है क्योंकि पहला भी बेबी के मूवमेंट के बारे में बात करता है दूसरा भी बात करता है फोर्थ भी बात करता है फिफ्थ भी बात करता है थर्ड वाला जो है दे बिलीव दैट बेबीज बिगिन टू रिएक्ट टू लैंग्वेज फ्रॉम द वेरी मोमेंट दे आर बॉर्न नाउ ये जो वाला है राइट दिस इज व्हाट दे बिलीव ठीक है बट यहां पे कहीं पे भी बेबी के मूवमेंट के बारे में बात नहीं हुआ है यहां पे कहीं पे भी बात कोई साइंस के बारे में नहीं हुआ है तो ये उनका मानना है ये मानते हैं बट अगर आप देखोगे नंबर 4 नंबर 5 नंबर 2 एंड नंबर 1 फॉर दैट मैटर All these explicitly talks about baby movements. And that is the reason your answer will be 3. So your odd one out is the 3 one. It's a very simple thing. Basically, you have to see that, okay,
व्हाट इज द मेन सब्जेक्ट, कि यार सब्जेक्ट क्या है, किसके बारे में बात हो रही है, सिंपल सी बात है। और आपको ये देखना है कि ठीक है दो चीजें यहाँ पे, एक तो आप पहले सब्जेक्ट को फाइंड आउट करो, फिर आप एक काम करो जो भी सेंटेंसेस सब्जेक्ट के साथ जाते हैं उनको साइड में करो, उनको साइड में करने के बाद जो भी सिंक नहीं है या जो भी उसके साथ नहीं जाता है वो आपका आंसर बन गया, सिंपल सी बात है। तो इधर इधर यू ट्राई अंडरस्टैंड विच वन इज इन द सिंक, और जो सिंक नहीं होता है, जो नहीं जाता है, गेटिंग माय पॉइंट, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे जो आपका होगा थर्ड वन, दे बिलीव दैट बेबीज बिगिन टू रिएक्ट टू लैंग्वेज फ्रॉम द वेरी मोमेंट दे आर बॉर्न। ये इनका मानना है या ये इनका अजम्पशन है, इनका बिलीफ है, दैट इज द रीजन हम यहाँ पे इन सब चीजों की बात नहीं कर सकते, इसलिए ऑड वन आउट है। मैं आपको और एक क्लू देता हूँ ऑड वन आउट का, देयर इज समथिंग कॉल्ड एज, अभी उसका कोई नाम नहीं है एज सच, बट यू कैन चेक, ओके उसका कुछ नाम नहीं है एज सच बट यू कैन चेक स्टिल। अगर मैं नंबर वन, नंबर टू, नंबर फोर, नंबर फाइव, अगर मैं इनको एक साथ लिखता हूं राइट, तो इसका जो मीनिंग है पूरे पैराग्राफ का जो मीनिंग है वो मीनिंग चेंज नहीं होगा, क्योंकि अगर मैं थर्ड पॉइंट को यहां से निकाल दूं तो भी वन टू फोर फाइव का मीनिंग चेंज नहीं होगा। इन चारों पॉइंट्स को, चारों सेंटेंस को क्लब करके आप एक मीनिंगफुल पैराग्राफ बना सकते हो जहां पे जो फ्लो है वो इंटैक्ट रहेगा, इंटैक्ट मतलब वो सेम रहेगा, अंडरस्टूड। तो ये थर्ड पॉइंट हो गया समझने के लिए कि हम ऑड वन आउट कैसे फाइंड आउट करेंगे, फिर ना। तो जैसे मैंने कहा था यार इजी होता है, इसमें कोई तोफ नहीं होता, एज फार एज वर्बल एबिलिटी का सेक्शन इज कंसर्न कैट का, थोड़ा सा टाइम अगर आप दे सकते हो तो आप टिट्टा आराम से निकाल सकते हो और बैठे बैठे आपके मार्क्स बन, ठीक है। अगर हम पहली बात करें कि ये जो क्वेश्चन हमारे सामने है, ठीक है, इसे हम डील कैसे करेंगे, फिर ना। अब अगर आप देखोगे पहला वाला जो है वो है न्यूरो साइंटिस्ट, सो इट सेज दैट न्यूरो साइंटिस्ट हैव जस्ट बिगन स्टडिंग एक्सरसाइजेस इंपैक्ट विद इन ब्रेन सेल्स ऑन द जेनरस देमसेल्स, एनीवेज, ठीक है, लेट्स गो अहेड एंड रीड लिटिल बिट मोर। यहां पे आपका एक ऑप्शन है कि यार आप इसको रीड करो, समझो, जानो, फिर फ्लो में चलो, ओपनिंग ढूंढो, उसके बाद ट्राई टू अंडरस्टैंड द क्लोजिंग, देन ट्राई टू अंडरस्टैंड कनेक्टर्स, ऑल दीज थिंग्स यू कैन डू एक्चुअली, ठीक है। बहुत बार लोग ये ऑड वन आउट जो है दे ट्राई टू सॉल्व इट एट पैरा जंबल विच इज नॉट रिक्वायर्ड, आप इसको पैरा जंबल के जैसे ट्रीट करने का कोई जरूरत है नहीं, आप इसको नॉर्मली भी कर सकते हो, ठीक है। पहला वाला जो बोला है वो है न्यूरो साइंटिस्ट के बारे में, ठीक है, ब्रेन सेल्स, ठीक है, इवन देयर इज अ रूट ऑफ आर बायोलॉजी, ठीक है, तो बायोलॉजी के बारे में यहाँ पे बात हो रही है, दे फाइंड द साइंस ऑफ बॉडी इन्फ्लुएंस, ठीक है, तो ये सेम लेवल पे चल रहा है। इट टर्न्स आउट दैट मूविंग आवर मसल्स प्रोड्यूसेस प्रोटीन्स दैट ट्रैवल थ्रू ब्लड स्ट्रीम, ओके फेयर इनफ, इन टुडेज टेक्नोलॉजी ड्रिवन, ठीक है। अब देखो यहाँ पे टेक्नोलॉजी के बारे में बात हुआ है, we'll move to the number 5, it's only the past few years that neuroscientist, ठीक है, तो neuroscientist की बात यहाँ पे भी हो रही है, neuroscientist की बात पहले में भी हो रही है, तो 1 and 5 को block कर दीजिएगा, ये है आपका जोड़ी, मतलब not exactly 1 और 5 साथ में आएगा, मैं बस एक कोशिश कर रहा हूँ कि कौन सा, the best way to crack odd one out is try to understand subject, ठीक है, और उसका flow, और जो subject या फिर flow में नहीं बैठता है, वो आपका answer है odd one out का, simple, fine। तो देखो पहले में क्या बात हो रही है, न्यूरोसाइंटिस्ट की बात बारे में बात हो रही है, फिफ्थ में न्यूरोसाइंटिस्ट के बारे में बात हो रही है, तो वन और फिफ्थ तो अपने बैठेंगे, दैट कैन नॉट बी द आंसर। नंबर टू, बायोलॉजी के बारे में बात हो रही है, साइंस ऑफ बॉडी इन्फ्लुएंस ऑन द माइंड, ठीक है, ये भी कनेक्टेड है। थर्ड में क्या बात हो रही है, थर्ड में बात हो रही है ब्लड स्ट्रीम एंड इन टू द ब्रेन, ठीक है, वेयर दे प्ले पिवोटल रोल मैकेनिज्म, ओके फेयर इनफ, ये भी कनेक्टेड है, okay got it। In today's technology driven plasma screened in world it's easy to forget that we are born movers animals in fact because we have, theek hai, ab dekho isko, ye jo aapka pura number 4 sentence hai this is basically called as out of the context, theek hai, ye hota hai out of the context। ab baat ho rahi hai neuroscientist ki, baat ho rahi hai brains ki, baat ho rahi hai body ki, baat ho rahi hai impact ki, mechanism ki, all of a sudden aapne yahan pe technology ke bare mein baat kar di hai, and this is something you know to do with the general thing, right? आपने एक ऐसा point यहाँ पे डाला है जो ना कि subject में बैठता है ना कि flow में बैठता है, तो yes, so this is your answer, so this is your odd one out, because ना ही ये subject का part है ना ही ये flow में बैठता है। and again अगर मैं मान लो one two then three
एंड फिफ्थ, अगर मैं इसको कंबाइन करूं, फर्स्ट सेंटेंस, सेकंड सेंटेंस, थर्ड सेंटेंस एंड फिफ्थ सेंटेंस, अगर मैं इन सेंटेंसेस को कंबाइन करूं तो भी एक अच्छा खासा मीनिंगफुल, एक अच्छा खासा मीनिंगफुल पैराग्राफ बन सकता है. तो मुझे नंबर थ्री, नंबर फोर की जरूरत है क्या? नॉट नीडेड. दैट इज द रीजन इट्स ऑड वन आउट. दैट्स द आंसर. बेसिकली आपको एक चीज यहाँ पे समझनी है, पूरा पैराग्राफ, पूरे के पूरे पांच पॉइंट्स पढ़ के, उसको समझ के, अंडरस्टैंड करके, इतना अगर आप करते रहोगे तो समझ लो आपका काम हो गया. मतलब इन सरकास्टिक वे, ये कभी क्रैक नहीं होगा. आपके पांच से सात आठ मिनट यहाँ पे बर्बाद हो जाएंगे, कुछ हाथ नहीं लगेगा. सिंपल सी बात है यार, ये जो आए हैं ऑड वन आउट, ये कोई साइंस का पॉइंट हो सकता है, या फिर ये कोई माइथोलॉजी हो सकता है, ये कोई एनीथिंग लाइक मैकेनिकल हो सकता है, इकोनॉमिक्स हो सकता है, मे बी ये आपका एरिया ना हो, आपको यू हैव नो फकिंग क्लू कि भाई होता क्या है ये चीज. तो ऐसे समय पे अगर आप इसको रीड करोगे, अंडरस्टैंड करोगे, ओपनिंग क्लोजिंग बीच वाले अगर चीजें करते रहोगे तो घूमते जाओगे, आपका क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा. बेसिकली यू डोंट हैव टू यूज योर ब्रेन्स अ लॉट, द ओनली थिंग दैट यू नीड टू डू इज लॉजिक लगाओ, शॉर्टकट देखो, जो नहीं बैठता आपका ऑड वन आउट होगा. व्हाट विल हैपन मैक्सिमम, दे विल गेट इट रॉन्ग, राइट? वैसे भी यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग है नहीं, बट ज्यादा टाइम बर्बाद करके, ज्यादा टाइम दे के, इतना सोच के, इतना ब्रेनस्टॉर्म करके, जितना ज्यादा सोचोगे उतने ज्यादा ऑप्शंस बढ़ेंगे, फिर हर एक ऑप्शन आपको सही लगेगा, फिर कौन सा काटे, किसको ऑड वन आउट करें, वो समझना इम्पॉसिबल हो जाएगा. ठीक है, तो जब भी ऑड वन आउट करोगे, सिंपल फंडा है यार, लॉजिक लगाओ, जो नहीं बैठता है वो आपका आंसर होगा. नाउ अगर आप पढ़ते हो, बेसिकली अगर आपको ये समझ में आता है तो इट्स वेल एंड गुड, बट मोस्ट ऑफ द टाइम मुझे लगता है कि बच्चों के समझ में नहीं आएगा. बिकॉज एज अ सेड, लाइक मेरे पिछले वीडियो में मैंने बोला था कि यार ऑलवेज ऐसा नहीं होता कि आपका जो टॉपिक स्ट्रांग होगा उसी का आया, चीजें नहीं समझ में आती. तो ये सारे क्वेश्चन आप कैसे कर सकते हो? अब सबसे बड़ी बात होती है यार, जब मैं टीटा की बात करता हूँ ना, जब हम टीटा के क्वेश्चन की बात करते हैं, तो द बेस्ट थिंग इज अबाउट टीटा क्वेश्चन इज कि इसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है ना, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, तो यू कैन टेक अ चांस एंड यू कैन ट्राई टू आंसर द क्वेश्चन, एज सिंपल एज दैट, राइट? अब लेट्स गो अहेड विद दिस क्वेश्चन. ठीक है, अगर आप उसको वन बाय वन पढ़ेंगे, पहली बात तो जहां पे हमें कोई नाम दिखे, जैसे कोई नाउन होगा, पहले वो पढ़ना जरूरी है, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम वहां से शुरुआत होती है. अगेन इट्स नॉट नेसेसरी. तो पहले हम क्या करेंगे, हम पहले ट्राई टू रीड दिस लाइन की data from NASA's Maven orbiter show that solar storm stripped away most of Mars's one thing atmosphere. ठीक है, fair enough. एक बात भाई पता चली, कुछ तो हुआ है, there is a problem. एक solar storm था, ठीक है, stripped away. क्या हुआ भाई stripped away? Atmosphere. ठीक है, whose atmosphere? Mars का atmosphere. ये एक पता चली. ठीक है, now recent study reveals how Mars lost much of its early water, while another indicates that some liquid water remains. Great. Again, यहाँ पे Mars के बारे में बात हो रही है. Okay. And early water and then the liquid water. ठीक है. Anyway, हम यहाँ पे क्या करेंगे? पहले basically try and understand कि यार कौन सा point किस चीज के बारे में बात कर रहा है. तो one by one चलना है. देखो आपको ये तो समझ नहीं रहा. अंडरलाइंग assumption यहाँ पे है कि ये हमें नहीं समझ रहा, बट फिर भी हमें एक गेस लगा के, हमें एक लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग पकड़ के, एक शॉर्टकट के तौर पे हमें इसको मार्क कैसे करना है, हमको इसको निकालना है कैसे इस क्वेश्चन को. सिंपल से हाँ, अगर आपको ये पता चलता है देन डेफिनेटली यार फिर तो सिंपल है, आप लाइक सीधा उसका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर देखो, ये क्वेश्चन आपको आ जाएगा. ठीक है, बट मेरे ख्याल से जहां तक ऑड वन आउट का सवाल है, बेसिकली आप इसको ऑर्डर में लेने का सवाल ही नहीं पैदा. आप इसको ऑर्डर के पीछे मत भागो, ऑर्डर के पीछे भागोगे तो प्रॉब्लम होगी, बिकॉज ऑर्डर में होता क्या है, आप ज्यादा दिमाग लाओगे 1 2 3 4 5. ठीक है, तो मेरे ख्याल से यहाँ बहुत सारे जो क्लासेस है, बहुत सारे जो लोग है, वो बोलते हैं कि यार ऑड वन आउट को पैरा जंबल के जैसे सॉल्व करो, विच इज रॉन्ग. अगर आप पैरा जंबल के जैसे सॉल्व करने गए तो आपको पांचों के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, तो आप ऑड वन आउट नहीं निकाल सकते. तो बेसिकली हमें यहाँ पे क्या करना है कि भाई हमें वो चीज निकालनी है जो इस पैराग्राफ के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है. मतलब जो 1 to 5 मेरे पास पॉइंट्स है, इसमें से ऐसा कौन सा पॉइंट है कि अगर मैं उसको निकाल दूं पूरे पैराग्राफ से, फिर भी जो 4 पॉइंट है अगर मैं उसको पकड़ लूं तो भी एक मीनिंगफुल मेरा पैराग्राफ बनेगा. दैट इज व्हाट ऑड वन आउट इज ऑल अबाउट. फेयर इनफ. तो अगर हम यहां पे देखेंगे तो पहले में बोला है नासा ने कुछ तो हुआ, एक सोलर स्टॉर्म आया था, मार्स का जो वन थिक एटमॉस्फेयर था उसको कुछ तो प्रॉब्लम हुआ. दूसरे में बोला गया कि भाई एक रिसेंट स्टडी करी थी जहां पे अर्ली वाटर और लिक्विड वाटर के बारे में बात करा था. थर्ड पॉइंट बोलता है मोस्ट ऑफ द प्लैनेट्स रिमेनिंग वाटर, विच प्लैनेट, वी आर टॉकिंग अबाउट द मार्स, राइट? तो यहां पे यार सेम चीज आ गई, most of the planet's remaining water is now frozen or buried, but clues over the past decades suggested that some liquid water, again yaar yahan pe liquid water ki baat aa gayi, matlab jo humne yahan pe padha tha, ye wale point mein padha tha, wo yahan pe kahin na kahin continue ho raha hai. chalo theek hai, matlab ye bhi yaar
एक ग्रुप में आ सकता है आराम से, ठीक है। तो ये भी एक ग्रुप में आ सकता है, तो हम इसको थोड़ा सा फ्रीज कर लेंगे, ये ग्रुप वाले भाई से यहाँ पे थोड़ा सा फ्रीज कर लेंगे। नाउ वी मूव टू द नंबर टू, पार्टिकल्स फ्रॉम द सन कोलाइडेड विद मॉलिक्यूल्स इन द एटमोस्फियर, नॉकिंग देम इनटू स्पेस और गिविंग देम एन इलेक्ट्रिक चार्ज दैट कॉज देम टू बी स्वेप्ट अवे बाय द सोलर विंड। अगेन पार्टिकल्स के बारे में, ये जो था ना यहाँ पे, ये जो स्टॉर्म आया था, ये जो कि सोलर स्टॉर्म था, राइट, ये पार्टिकल्स फ्रॉम द सन कोलाइडेड वगैरह है ना। बाद में वापस यहाँ पे एटमोसफेयर के बारे में बात करिए, जिसका जिक्र हमने यहाँ पे करा था, फेयर इनफ, स्वेप्ट अवे बाय द सोलर विंड एंड ऑल दैट, फाइन। तो यार अभी तक तो दो तीन चार पांच लग रहे भाई कनेक्टेड है। अभी ऊपर चलते हैं वाटर। तो देखो यार, वाटर का जिक्र यहाँ पे भी करा है, थर्ड में भी करा है, वाटर का जिक्र इधर भी है, वाटर का जिक्र इधर भी है। बट लेट्स अंडरस्टैंड दो चीजें हमें पता चल रही है। हमें तो एक पता चल रहा है कि यार एक तो प्लैनेट के बारे में बात हो रही है, और ये दूसरा अपना वाटर के बारे में बात हो रही है, और एक स्टॉर्म करके कुछ तो आया था। अंडरलाइन अजम्पशन क्या है कि हमें ये पता नहीं क्या चीज है, ये हमारा सब्जेक्ट भी नहीं, हमको ये आता भी नहीं, बट फिर भी हमें इसको निकालना है इस क्वेश्चन को कुछ भी करके, और सही से निकालना है। फिर ना, द वॉटर दैट मेड अप एंशियंट लेक्स एंड पर्याप्त एन ओशन वॉज लॉस्ट। यार सिंपल अगर आप लाइन भी पढ़ते हो ना, पता चलेगा ये लाइन, ये जो पूरी की पूरी लाइन है, यू कैन अंडरस्टैंड हाउ वेग इज दिस लाइन, कितनी वेग है। या अगर मैं इसको निकाल भी दूं, मैंने जो बोला था लाइक जो एक से लेके जो हमारे पांच पॉइंट है, अगर मैं इसको निकाल भी दूं पॉइंट नंबर वन को, तो भी यार टू थ्री फोर फाइव एक मीनिंगफुल पैराग्राफ फॉर्म कर सकते हैं। तो जहां पे ये वाटर की बात हो रही है, द वाटर दैट मेड अप एंशियंट लेक्स, सी द वाटर दैट, अगर मैं दैट के बारे में बात करूं ना, व्हाट इज दैट, ठीक है, दैट का मतलब होता है डीपी, डीपी मतलब होता है डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, मतलब किसी टाइप के पानी के बारे में लोग बात कर रहे हैं। सो यार अगर मैं किसी पानी के टाइप के बारे में बात कर रहा हूं, तो आपने यहां पे क्या मिलता है आपको, यहां पे दिस इज नथिंग बट एन एग्जांपल है ना। तो मैंने क्या करा, यहां पे एक रूल होता है जनरल टू स्पेसिफिक, ठीक है यार, दिस इज अ रूल जो मैं अपने वर्कशॉप्स में कवर करता हूं, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट रूल, ठीक है। इसका पूरा नॉलेज, इसका पूरा अंडरस्टैंडिंग आपको मिलेगा। इफ यू आर देयर इन पुणे, यू कैन ज्वाइन माय वर्कशॉप, बाय द वे अभी वी आर किक स्टार्टिंग विद द वर्कशॉप। तो जनरल टू स्पेसिफिक एक जो रूल होता है, तो ये चारों के चारों पॉइंट जो है जहां पे हमने बात करी, यहाँ पे हमें एक इन्फॉर्मेशन दी गई है, और उस इन्फॉर्मेशन का एक एग्जाम्पल यहाँ पे डाला गया है, जिसकी जरूरत है नहीं। सिंपल सी बात है, अगर आप मेरा एक वर्कशॉप बैठोगे जहां पे मैं यू नो आरसी स्ट्रेटजीज पढ़ाता हूँ, तब हम आपसे आपको बताएंगे कि यार एग्जाम्पल्स आपको कब यूज करने हैं और एग्जाम्पल्स आपको कब यूज नहीं करने हैं। तो जहां तक ये एग्जाम्पल की बात है, अगर हम ये एग्जाम्पल भी निकाल दें, पहली बात तो यार ये स्टेटमेंट बड़ा फ्लैट है, बड़ा वेग है, ये रहा कुछ नहीं फर्क पड़ता, होने के बाद भी कुछ नहीं फर्क पड़ता। इसीलिए अगर मैं ये पैराग्राफ पढ़ता हूँ, दो तीन चीजें अगर मैं देख लेता हूँ, जैसे प्लैनेट हो गया, स्टॉर्म हो गया, आपका यू नो वाटर के बारे में बात किया है, एटमोसफेयर के बारे में बात किया है, तो मुझे लगता नहीं कि यार ये सेंटेंस होना यहाँ पे जरूरी है। ये ना भी होवे तो भी कुछ फर्क नहीं पड़ता, राइट। इसीलिए वन विल बी योर आंसर विच इज ऑड वन आउट, एज सिंपल एज दैट। ऑलराइट, कूल गाइस।